अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हमारे पास मोबाइल है इन्फिनिक्स का स्मार्ट 4। तो इसका फोल्ड ये चार्ज नहीं कर रहा, तो इसका चार्जिंग जैक चेंज करना है। तो चलिए इसको खोल के इसका जैक चेंज करते हैं। कल क्या करा तुमने? तो जो चार्जिंग वाली स्टिप है वो हमने उतार ली है। अब जो है हम लोग जो अपना पुराना जैक है इसको उतारेंगे। तो हम अपना जो पुराना जैक है पहले वो उतार लेंगे। तो आप लोग देख सकते हो हमने पुराना जैक उतार लिए। अब जो रिबन वाले पॉइंट्स हैं उनको वॉश करेंगे, उसके बाद हम सोल्ड करेंगे इनको। तो अब जो है हम लोग जो रिबन वाले पॉइंट्स हैं उनको पहले सोल्ड कर लेंगे। अच्छे तरीके सोल्ड कर लेंगे ताकि हमारा जैक जो है बिल्कुल सही से लगे। तो हमारे पास जैक आ गया, पे हम जैक भी सोल्ड कर लेंगे। जैक के जो पीछे वाले पॉइंट्स हैं वो भी सोल्ड करेंगे रिबन के साथ। तो हमारा जैक जो है लग गया है। तो अब इसको चेक करते हैं कि अगर ये चार्जिंग हो रही है या फिर नहीं हो रहा। तो आप लोग देख सकते हो ये चार्ज हो रहा है। हमारी वीडियो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं एक
न्यू वीडियो के साथ।